एक जंगल में मीनू नाम की चिड़िया अपने घर पर दो बच्चों के साथ रहती थी। वह बहुत गरीब थी और अकेले ही अपने परिवार का खर्चा उठाती थी। मीनू चिड़िया अपना घर चलाने के लिए कालू कौवे के खेत में काम करती थी। कालू कौवा एक खेत जामुन का था जिसमें बहुत सारे जामुन के पेड़ लगे थे, जिससे मीनू ही देखभाल करती थी और उससे पैसे मिलते थे। उससे अपने परिवार का पेट पालती थी। मीनू चिड़िया एक अच्छी किसान थी, मगर उसके पास कोई भी जमीन नहीं थी, इसलिए वह दूसरों के खेतों में काम करती थी। कालू कौवा बीच बीच में अपने खेतों में देखभाल करता था। एक दिन की बात है, कालू कौवा मीनू चिड़िया से कहता, अरे मीनू चिड़िया सब ठीक है ना? जी मालिक, सब ठीक है, अभी तो सब ठीक है मालिक। कल मैंने आपके खेत में बहुत सारी खाद डाली थी जिससे हमारे जामुन के पेड़ों में जामुन अधिक लग सके। ठीक है मीनू, तुम खेतों की अच्छी देखभाल कर लेती हो। जी मालिक, अब की बार मालिक मुझे तनख्वाह जल्दी दे देना, मेरे घर पर राशन नहीं है। ठीक है मीनू, तुम चिंता मत करो, कल आकर तुम अपनी सारी पूरी तनख्वाह ले जाना और अपने घर का राशन ले आना। और दूसरे दिन मीनू चिड़िया, बच्चों मैं खेत में काम करने जा रही हूँ, तुम घर के बाहर न निकलना, मैंने खाना बनाकर अच्छा सा रख दिया है। बच्चे अपनी माँ से कहने लगते हैं, क्या माँ आप हमेशा सूखी रोटी बनाकर हमेशा अब सूखी रोटी नहीं खाई जाती, आज आप खेत से आना तो हमारे लिए अच्छी सी चीज लेते आना। बच्चों अभी तो मैं इतना कमा पाती हूँ कि अगर बेटा आज मालिक तनख्वाह दे देते हैं तो आज मैं तुम लोगों के लिए कोई अच्छी सी चीज लेके आऊंगी। बच्चे बाय बाय माँ। मीनू, हाँ बेटा बाय बाय, अपना ख्याल रखना। मीनू चिड़िया खुशी खुशी चली जाती है। रास्ते में मौसम खराब होने लगता है, तभी एक तूफान के साथ बारिश भी होने लगती है और मीनू चिड़िया बारिश से बचने के लिए एक पेड़ पर बैठ जाती है और सोचने लगती है, अगर ये बारिश न रुकी तो मैं मालिक के खेत में कैसे जा पाऊंगी। अगर खेत में से जामुन चुरा लिए तो मैं मालिक को क्या जवाब दूंगी। मीनू चिड़िया खेत में जल्दी जल्दी जाती है तो खेत में देखती है कि जामुन के पेड़ कुछ जामुन लगे हुए हैं और ये क्या हुआ, कल तो बहुत सारे जामुन लगे थे, आज इतने कम में मालिक को क्या जवाब दूंगी। वहाँ पर कालू कौवा आ जाता है। मीनू जामुन कहाँ है? मीनू चिड़िया कहती है, मालिक मुझे पता नहीं है, मैं बारिश की वजह से थोड़ा लेट हो गई। कालू कौवा, तुम यहाँ से निकल जाओ, मगर तुम मेरे खेत में ठीक से काम नहीं कर सकती तो तुम यहाँ से निकल जाओ। मालिक, मैं अपने छोटे छोटे बच्चों को क्या खिलाऊंगी? आपको पता है मेरे पति की बहुत पहले मौत हो चुकी है, अब मैं कैसे कैसे अपना और अपने परिवार का पेट पाल रही हूँ। अगर आपने भी नौकरी से निकाल दिया तो मैं क्या करूँगी? कौवा कहता है, मुझे नहीं पता, तुम क्या करोगी? मीनू चिड़िया, ठीक है मालिक, मुझे मेरी 1 महीने की तनख्वाह दे दो। तनख्वाह? काहे की तनख्वाह? वह तो जामुन में कट गई, जामुन तो तुमने चोरी कर लिए। तभी मीनू चिड़िया वहाँ से चली जाती है और रोते रोते एक पेड़ पर बैठ जाती है। वहीं पर एक तोता आ जाता है। क्या हुआ मीनू चिड़िया तुम्हें? मीनू उस तोते से पूछती है, आपको मेरा नाम कैसे पता? तोता, मैं एक जादू तोता हूँ, मैं यहाँ से गुजर रहा था, तुम्हें रोते देख तुमसे पास आया। मीनू चिड़िया सारी बात बता देती है। मीनू सारी बात बता देती है। मीनू, मुझे माफ कर दो, वह सारी जामुन मैंने ही चुराई थी, तब मैं उधार से निकल रहा था तो मुझे बहुत भूख लगी थी और मैंने बहुत सारे जामुन तोड़ ली और बहुत से बच्चों को